हेलो वेलकम दोस्तों, मैं हूँ किशोर। आप देख रहे राधे बिट्स और आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले Vivo Y15 की। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखे रहे और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आप तक हम पहुँचाते रहें। तो दोस्तों ये है हमारे पास Vivo Y15 का बॉक्स जिसको आज हम ओपन करने वाले हैं। तो इस मोबाइल की प्राइस की बात की जाए दोस्तों तो अभी 2020 में इस मोबाइल की प्राइस हो गई है 12,000 प्राइस है दोस्तों। बहुत कम तो नहीं है लेकिन अच्छी है। 12,000 में दोस्तों आपको 4 GB रैम मिलता है, 64 GB इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है दोस्तों। तो हमने दोस्तों मोबाइल को ओपन कर लिया, आप देख सकते हो। ये मोबाइल मैंने पहले ख़रीदा था लेकिन इसका वीडियो मैं अभी कर रहा हूँ। तो बैक साइड में दोस्तों आपको रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन कलर देखने को मिलेगा। तो फिलहाल रखते फ़ोन को साइड में और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो ये है चार्जर दोस्तों, ये USB है, USB टाइप सी आ गए हैं अब तो, बट ये ओनली USB है। और दोस्तों इस मोबाइल में हमें 5000 mAh की बैटरी मिलती है जो कि बहुत लॉन्ग टाइम तक चलती है। ये इसका चार्जर केबल है जिससे आप मोबाइल चार्ज कर सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो मोबाइल है Vivo का Y15। इसमें कैमरे की बात की जाए दोस्तों तो 16 MP का फ्रंट कैमरा हमें देखने को मिलता है और ट्रिपल रियर कैमरा बैक साइड में भी पीछे देखने को मिलता है हमें। तो दोस्तों अब मोबाइल ऑन करने से कुछ इस तरह का इसका मेन्यू है जो आप देख सकते हो। और आगे आपको नॉच डिस्प्ले भी देखने को मिलती है। इसका कैमरा टेस्ट करें तो दोस्तों अभी कुछ फ़ोटो में उठाता हूँ, मैं आपको सैंपल दिखाऊंगा इसका कैमरा क्वालिटी कैसी है। तो दोस्तों मैंने अभी रात के 9 बजे में वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो आप देख सकते होगे ये जूम करते फिर भी रिजल्ट जो होता है ब्लर नहीं फटता नहीं मतलब। तो कैमरा क्वालिटी तो अच्छी है और मोबाइल का लुकिंग भी बहुत बढ़िया है दोस्तों, आप देख सकते हो। और दोस्तों हमने इसका फ्यूचर का भी एक वीडियो बनाया है जो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए।